के साथ झगड़े अपराध होता है दूसरी तरफ वकालत पढ़ती हुई छात्र के साथ अपराध होता है और मैं खुद एक महिला वकालत की छात्र रही हूँ तो मुझे लगता है कि छात्रों को सबसे सुरक्षित अपना कॉलेज का कैंपस दिखाई देता है और अगर आप अपने कैंपस में जहाँ पढ़ने के लिए जाते हैं जहाँ आप अपना भविष्य बनाने के लिए जाते हैं वहीं पर अगर आप सुरक्षित महसूस नहीं, नहीं करते तो पब्लिक प्लेसेस की क्या स्थान होगी ये हम सोच सकते हैं आज का वीडियो है पंचायत का ये देखिए अगर आप फोकस कर पाए तो स्यूरी पंचायत की पंचायत अध्यक्ष उसके कपड़े खींचे जा रहे हैं सड़क के ऊपर आप बंगाल की अस्मिता को लग्न कर रहे हैं इस प्रकार की अभद्र चीजें अगर बंगाल के अंदर हो रही हैं हम जनता के बेहतरीन और बेहतर शासन की कामना करते हैं हम चाहते हैं कि यहाँ की व्यवस्था एकत्र होकर एक कोई ऐसा पोर्टल बनाए जहां पर रोड समीक्षा हो महिलाओं के विरुद्ध जितने भी उनके अधिकारों का आक्षेप हो रहा है ऐसे में उनके विरुद्ध जो भी अपराध हो रहे हैं उस पर तुरंत कार्रवाई की जाए क्या यहाँ का प्रशासन ये करेगा क्या यहाँ का प्रशासन ये निश्चित करेगा कॉलेज की तरीके से जिस प्रकार उन लोगों को छोड़ दिया गया था एक लाइफ के के माध्यम से इस इस केस के अंदर इन्वेस्टिगेशन ठीक होगी और जिन अपराधियों ने इस प्रकार का अपराध किया है उनके खिलाफ दंड सख्त से सख्त और लाइफ इंप्रिजन में नहीं बल्कि डेथ पेनल्टी नियुक्त होगी क्योंकि ये गैंगरेप का मामला है ये एक ऐसा मामला है जिसमें Uh, दिखाई देती है जिसमें दिखाई देता है कि उस षड्यंत्र के द्वारा इन्होंने आज मैं ये प्रश्न पूछना चाहती हूँ कि लगातार एक ऐसा स्त्री प्रधान प्रदेश जहां पर दुर्गा जी की पूजा की जाती है जिसको स्त्री क्षेत्र देवी क्षेत्र के नाम से जाना जाता है वहां पर महिलाओं के साथ बढ़ती हुई अपराधी घटनाओं के प्रति यहाँ का शासन कुछ करने वाला है या कि नहीं करने वाला है আর পুলিশ কমিশনার সে বাচিত কে দারান আমনি কাহা কে হাম তার আমি মমতা বানাজিকে সাবধান করছি সাবধানে জানি এই দেশের মহিলাদের জন্য এভাবে অত্যাচার করা যাবে না আর ভারতীয় জনতা পার্টি তার তীব্র বিরোধ করে এবং তার ব্যবস্থা কেন্দ্র মন্ত্রী রয়েছেন এখানে স্টেট কমিটি আমার অভিবারণ্য রয়েছেন অগ্মিত রাজী রয়েছেন অন্যান্য নেতৃত্ব রয়েছে আমরা আন্দোলন করব আমরা বাংলার এক একটা মেয়েকে মাকে সুরক্ষিত রাখবো আর নরেন্দ্র মোদীদের লাস্ট ওয়ার্ড মহিলাদেরকে সবচেয়ে বড় অধিকার সবচেয়ে বেশি অধিকার দিতে হবে সেটা আমরা নিশ্চিত বাংলাতে করব আমি আপনাদেরও তাতে সহযোগিতা চাই ধন্যবাদ